अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देख सकते हैं ये रुबियान कैप्सूल है। तीन पीस बची हुई है। तो एक कबूतरी हमारी बीमार हो गई है, तो इसको मैं अभी देने जा रहा हूँ। ये देख सकते हैं, ये कबूतरी है, पूरी हड्डी आ गई है। देख सकते हैं ये इस तरीके की हड्डी आ गई है। ये ज़्यादातर अंडा देते हुए तभी ऐसे हड्डी हो देती है और कबूतर सुस्त हो जाते हैं। सो इनको मैं एक गोली रोज़ चला देता हूँ, उससे कबूतर अंत में आ जाते हैं। ये देख लीजिए, हमने ये गोली निकाल ली है और ये कबूतर के मुंह में डाल देंगे।